हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, जय जगन्नाथ। ओडिया निकी ब्लॉग्स को आपको स्वागत करुँच। मु फास्ट आज टिके उठी पड़ी बेहोश तो उठी पड़ी भाविली कौन ना जब फास्ट मुझे जुआर होती गाधे पाधे फ्रेश होगी आसली तो सहित मुझे रोसे फुसे बसई देखूँ तो डाली हाँपाई सीझा तो से रोसे ठाकुर पूजा भी करदी मो लिपा पूजा कर बेलपत्र कर रखी से छणा छुणी भी सर जाइए। आज तो बिना पिज रसुण आज है जागर एक बार मैंने प्रथम दिन ये मो सब भोग देवाई प्रिपेरेसन कर आपण मैंने केमती कौन प्रिपेरेसन कर कमेंट बॉक्स रे कमेंट करंतु। मत एमती भाव प्रिपेरेसन करी ये ठाकुर को भल भाव सब मिक्स करके घी माने तुलसी पत्र सब तरकारी मिक्स करके बिना पिज रसुण पूरा भोग देती पानी बुलेकी जुआर होती जुआर हो मुझे खायापी बस पड़ी आज